आफ्टर लॉन्ग टाइम आज थोड़ा जर्नी के लिए जा रहे हैं। फोन गिर सकता है क्योंकि फोन पे स्टैंड नहीं लगा है, ऐसे ही रखा हुआ है। धीरे धीरे चलूंगा, ज़्यादा स्पीड से भी नहीं चलना है। ओके, कोई ज़बरदस्ती नहीं हम लोगों को जाने के लिए। सॉरी, गाना बज रहा है तो उसके लिए गाना बज रहा था उसके लिए सॉरी सबको कहता हूँ मैं। अभी थोड़ा सा जा रहे हैं, इसको अच्छे से बिठाई लेते हैं क्योंकि बाद में गिरेगा, ये मुझे पता है। ऐसा भी तो ये गिरने वाला है, तो ज़्यादा इतना अच्छे से नहीं लगाया अब तो, पता था मुझे। ऐसे ही तो एक बार गिर के तो खराब ही हो गया है, फिर से गिर रहा है। क्या करे क्या ना करे, वो कैसे मुश्किल है। आराम से चल रहे हैं, आराम से। थोड़ा आफ्टर लॉन्ग टाइम के बाद आज थोड़ा निकल चुके हैं ऐसे ही घूमने के लिए। ऐसे ही घूमने मतलब ओ इतना चौंकाने वाला बात है ये। अभी लगता, अभी ठुक जाता बहुत दिनों के बाद। यादें बहुत याद आती है, पर क्या करें, कुछ कर नहीं सकते। आज याद के साथ थोड़ा निकल चुके, यादों के साथ ही निकले। थोड़ा सा इसलिए घूमने आए, थोड़ा सा क्या करें, कोई उपाय नहीं। मेरा डायलॉग वही, कोई उपाय नहीं। चलते रोड देखिए आप लोग। आप लोग देख सकते हैं नेशनल हाईवे पे ऐसा है पानी, क्या बोले। देखिए इतना पानी आगे में। यह NH37 असम का NH37 का वाटरफॉल लिखिए। नेशनल हाईवे पे है। कितना सुंदर सा देख सकते हैं आप लोग, सब भीगते हुए जा रहा है। NH37 मैप पे तो 27 आएगा क्योंकि 27 ही है, लेकिन ऐसे 37 बोलते हैं इसको। अच्छा लगता है जब ऐसे नए नए नमूनों वाले रोड दिखने को मिलते हैं। क्या करें, देखने तो पड़ेगा ही। देखिए तो मज़ा आता है, कुछ एक्सपीरियंस भी होता है, नया वाला एक्सपीरियंस। क्या बोले दोस्तों, सही है ना। चलिए देखिए फिर आगे पे मिलते हैं। ब्रेकर्स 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 ब्रेकर्स, कितना है भाई, कितना है ब्रेकर्स। मुझे तो नींद ही आ जाता है ब्रेकर्स को ब्रेक मारते मारते। Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. इसीलिए धीरे धीरे से चलते हम भी। ये देखिए कौन किधर से किधर जाता है कोई पता ही नहीं। ओह माय गॉड, कितना स्पीड ब्रेकर्स। स्पीड ब्रेकर्स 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 20 ट्रिपल्स करके यहाँ पे है कि मतलब बोर ही हो जाता है। थोड़ा अगर झटके में जाए तो अच्छा है, और ज़्यादा धीरे में जाएगा तो बोलिए ही मत, बहुत ही ज़्यादा गड्ढे की तरह स्लो हो जाता है। और ऊपर से चलता भी रहता है, नाचता रहता है।
इसको क्या हो गया? रोड पे रोकने के लिए रोका। इसको क्या हो गया? अरे भाई इसके वजह से मैं भी रुक गया। रे ये भी नहीं जाते, हमको भी जाने नहीं देते। हम तो जाएंगे है जाएंगे, चीरते फाड़ते हुए ही जाएंगे। आज तो लेके आया है Hyundai एक्सेंट। अच्छा है, पिकअप अच्छा है। ये डीजल पे है, साउंड आपका शायद घर करेगा। पहुंच गए हम लोग अभी अमीनगांव नहीं, चौकी गेट, सॉरी, चौकी गेट पहुंचे अभी जस्ट नाउ। इधर से देखिए, पहले भी एक बार दिखा था आप लोगों को, फिर से एक बार देखिए। कच्चे वाला स्टेडियम अच्छा है, अच्छा खासा है, कोई ख़राब भी नहीं है, बुरा भी नहीं है, मस्त है। मस्त कैलेंडर तमीजा दिल के अंदर। नज़ारा कैसा है, वेदर कैसा है, अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, अच्छा खासा है, अच्छा है, अच्छा है, अच्छा खासा है, अच्छा है। एक गाड़ी तो मुझे बहुत ही डिस्टर्ब कर रहा था पीछे में आके, तो इसलिए थोड़ा सा देखिए ग्रीन सा नज़ारा है, क्या सुंदर सा नज़ारा है, ग्रीन वेदर। हाँ, अच्छा ही लग गया, कुछ मौसम से ही लग गया मुझे तो। ग्रीन सा आ रहा है तो मौसम ही है। वो उड़ते हुए जा रहा है, देखिए फिर से मिल गया हाईवे 27 का नज़ारा, वाटर वाला। ओहो क्या मज़ेदार वाला वेदर। हाँ, अच्छा है सच्ची में, बहुत ही अच्छा है। हम भी अभी यहाँ से चल रहे हैं, आने का समय ही पता चलेगा क्या कंडीशन पे चलते हैं। चलिए देखिए वेदर, क्या मस्त सा वेदर है। ब्रेकर्स क्या हो गया भाई, यहाँ पे बहुत जाम लगा है। यहाँ पे शायद कुछ हो गया होगा, आगे एक्सीडेंट हुआ होगा, बहुत ही ज़्यादा जाम है, बहुत लंबा जाम लेके रखा हुआ है।
तो यहाँ पे फ़ोन को रखते हैं यहाँ पे, फिर देखते रहिए, धीरे धीरे चलते हैं यहाँ से। ये फ़ोन कितना गिरता है रे। देखिए जाम लगने का वजह यही था। अभी जाम से निकलने वाले हैं कि निकलेंगे, लेकिन साइड पे बाइक है तो शायद थोड़ा सा उसको पानी छिड़क के ना, इसीलिए धीरे से निकले। मुश्किल हो गया, मुश्किल हो गया रे, मुश्किल हो गया। इतना टाइम में तो मैं पहुंच ही जाता। अरे जितना टाइम यहाँ पे जाम लग गया। वो देखो देखो देखो, बोलेरो लेके ऐसे चला रहा है कि जैसे गधे की पूंछ। इससे अच्छा तो मैं ही चला लेता। इधर भी जाम लगा हुआ है, आप देख सकते हो। मैंने देखा ही नहीं था। उस रोड पे भी पूरा जाम लग के रखा हुआ है, देखा ही नहीं था मैंने। उस रोड पे भी पूरा जाम है, पूरा गाड़ियाँ रोका हुआ है। अरे आने का समय भी ऐसा होगा तो अरे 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 फंस गया रे मैं तो। देखिए कितना लंबा जाम है, वही से 2 किलोमीटर जितना लंबा जाम है। देखा ही नहीं था, मैं ध्यान पे ही नहीं था। देखिए जाम। अरे ओ इधर तो रॉन्ग साइड से भी गाड़ी आ रहा है, इसलिए शायद जाम ज़्यादा लगा हुआ है। अरे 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 जाने दे भाई, ऐसे ही जाम पे फंसे हुए हैं और मत रोक। जाने दे रे इसको, इधर जाना है तो इधर क्या कर रहा है। जा रे भाई, जा जल्दी जा। चलाना नहीं आता क्या तेरे को? इसको शायद चलाना नहीं आता। ये ठाना देख चुके, एक गाड़ी तो भरा हुआ है, पीछे का मुंडा निकल चुका है उसका। संसारी पहुंच गए अभी फिलहाल तो। ट्रैफिक से निकलते हुए चीर फाड़े हुए यहाँ पे पहुँच गए। अभी यहाँ से जा ही रहे हैं। अभी पहुँचने के लिए है 15 किलोमीटर जैसा ही है मेरे लिए। पहुँचे नहीं क्योंकि ट्रैफिक ज़्यादा है, तो आज थोड़ा ट्रैफिक जाम भी है, तो ज़्यादा जल्दी नहीं पहुँच पाए। नहीं तो इतना समय तक मैं पहुँच ही जाता शायद। चलिए कोई बात नहीं, आप लोग देखिए रोड का नज़ारा। Here we go.
रुके हुए थे, सोचा तो उसको उतार के लेके जाओ, क्या हाथ ही नहीं डाले। तो मैं हाथ डालने से तो पुलिस वाला अंकल को हेल्प कर देता, क्योंकि अभी पुलिस बहुत मतलब इतना ये समय पे भी, लॉकडाउन का समय पे भी, जैसे बीमारी का समय पे भी इतना आराम से ड्यूटी कर रहे हैं, इतना मेहनत भी कर रहे हैं, मतलब आदमियों के लिए बहुत जो मेहनत कर रहे हैं। तो उस हिसाब से तो हर किसी को बोलता हूँ कि पुलिस वाले का थोड़ा रेस्पेक्ट कीजिए, तो सबको ये अच्छा लगेगा, पुलिस वाले को भी अच्छा लगेगा। लेकिन उसमें से कोई कोई पुलिस वाला है कि वो फ़ायदा उठाता है, मार धार करता है ज़्यादातर, वो ठीक नहीं है। जैसे थाने पे जैसे 2 बार दोस्त को लेके गया था किसी वजह से, तो वो ठीक ही था, लेकिन क्या हुआ, रात में पुलिस वाला दारू पी के आता है, ड्यूटी करता है दारू पी के, फिर आके मार जोर करता है। वो बात चीज़ खराब है। ड्यूटी है, हाँ भाई मारना है, सही है, लेकिन दूसरे को दारू पीते हुए गाड़ी पे पकड़ता है, लेकिन वो ड्यूटी पे दारू पी के आ जाते हैं। वो तो कंपलसरी है, हर एक थाने पे रहता ही वो दारू पी के आता है। वो अगर हर एक थाने पे एक दिन करके कोई भी चेक करे ना, एक दिन तो बीच में चेक करे, तो एक ना तो एक आदमी तो मिलेगा ही जो कि दारू पी के आता है। कभी कहीं एक्सीडेंट हो गया तो उसके वजह से वो थाने पे लेके जाता है, पैसा खा जाता है, जो कि रूल का हिसाब से उसका चालान करना चाहिए, लेकिन वो चालान काटता नहीं है, उसको पैसा खा जाता है, पैसा ले लेते हैं। वो भी सिस्टम बहुत ही ख़राब है। रोड पर पकड़ते तो उसको चालान देना चाहिए डायरेक्टली, ना कि उससे फाइन ऐसे 2 नंबरी वाला पेपर बना के स्लिप डाल के उससे पैसा रेटना चाहिए। 100% में से 50% पैसा तो वही खा जाते हैं और 50% पैसा ही रह जाते हैं। तो उस हिसाब से मुझे वो वाला सिस्टम अच्छा नहीं लगता। अभी मैं नया हूँ चैनल पे, तो मैं कुछ बोल रहा हूँ, तो उसके लिए भी आप लोग मुझे बुरा मत मानिएगा, क्योंकि जैसे मैं सिर्फ मेरे लिए नहीं बोल रहा हूँ, सबके लिए बोल रहा हूँ, क्योंकि मेरे भलाई के लिए नहीं, वो सबके लिए है। और पुलिस वालों को ऐसा है कि वो करता है, बहुत मेहनती काम करता है, लेकिन हर कोई नहीं। 100% पुलिस वालों में से 50% ही अच्छा है और 50% ही ज़्यादातर करप्शन वाला है। और ज़्यादातर करप्शन तो ओपन ही लेते हैं, और पुलिस वाले तो पता है आजकल कोई कुछ बोल नहीं सकता। रोड पे ट्रैफिक थोड़ा सा रूल क्या तोड़ दिया, उसको फाइन लगाना चाहिए, चालान काटना चाहिए, लेकिन वो नहीं करता है। 100 रुपया लेता है और पॉकेट में डाल लेता है। ज़्यादातर केसेस ऐसे होते हैं, जैसे कि 1000 केसेस आते हैं, उसमें से 500 केसेस खा जाते हैं, 500 केसेस ही बाहर जाते हैं। गाड़ी वाला केसेस हो या कुछ भी हो, मारपीट वाला हो, कुछ भी हो, मतलब ज़्यादातर केसेस खा ही जाते हो। तो इस हिसाब से मुझे तो यही बोलना है कि ये करप्शन वाला सिस्टम बहुत ही ख़राब है। अगर थोड़ा सा कमती हो तो सबके लिए अच्छा है। कहीं पे दिखे तो उसको डायरेक्ट पकड़ना चाहिए, बोलना चाहिए, क्योंकि अगर ना बोले ना कुछ कहे तो कल, आज जैसे मान लीजिए दूसरे को पकड़ रहा है, मैंने कुछ नहीं बोला, कल अगर मुझे पकड़ा तो क्या बोलिएगा, सेम बात हो गया। तो उसमें कोई अलग नहीं बोलेगा, उसको दूसरा दिन पकड़ेगा। ऐसे होते होते ये बहुत ज़्यादा ही हो जाएगा। अभी तो बहुत ज़्यादा ही हो चुका है पहले से। तो उस हिसाब से आप लोगों को तो कहीं भी दिखे, कुछ भी दिखे, फर्स्ट ऑफ ऑल रिकॉर्डिंग कर लेना चाहिए, चांस मिले तो। उसके बाद उसके साथ बात करना चाहिए, क्योंकि बिना रिकॉर्डिंग का ऐसा होता है, छोटा अफसर को पकड़ोगे तो बड़ा वाला उसका हेल्प मदद कर देता है, उसको बचा देता है, और ज़्यादा बोलने से वो प्रूफ मांग लेता है। तो इसीलिए मेरे ख्याल से अगर कुछ भी ऐसा दिखे तो पहले तो छोटा सा रिकॉर्डिंग कर लीजिए, फिर बाद में उसको पकड़िए। चलो बहुत ही बोल लिए, अभी तो आगे में मिलते हैं। अभी थोड़ा सा देखिए रोड का नज़ारा, देखिए व्यू देखिए, बहुत ही सुंदर है, बहुत ही अच्छा है। तो थोड़ा सा आगे में मिलते हैं, डायरेक्ट ही मेरा पॉइंट पे मिलते हैं, बायता चार्ली पे ही। चलिए बायता चार्ली मिल गए।
जा रहे हैं 80 पर, देख लीजिए वो जा रहा है कितना स्पीड पर, वो तो उड़ते हुए जा रहा है उस हिसाब से। मुझको जाना चाहिए धीरे धीरे, लेकिन वो जा रहा है कितना जोर जोर से। पीले रंग भी हो गया उससे, हो गया लेकिन मैं तो स्लो ड्राइव लॉन्ग लाइफ ऐसे चलाता हूँ गाड़ी, वैसा है मेरा। तो चलो हम पहुँच गए यहाँ पे, तो करते हैं बाय बाय, मिलेंगे अगले वीडियो पे, नेक्स्ट न्यू एंड अनदर वीडियो पे मिलेंगे, करते हैं बाय बाय। मैं पहुँच गया हूँ अपने जगह पे, चलिए बाय बाय करते हैं। बाय बाय।